नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है स्टेनो एंड जी के यूट्यूब चैनल में। आज हम ओपी शुक्ला बुक की पेज नंबर 168 डिक्टेशन की प्रैक्टिस करेंगे। इस डिक्टेशन का समय 10 मिनट का रहेगा। इसकी गति पहले 80 उसके बाद 100 शब्द प्रति मिनट की रहेगी। अब हम डिक्टेशन स्टार्ट करेंगे। 1 2 3 स्टार्ट। अभी कुछ दिन पूर्व महंगाई तथा अन्य समस्याओं पर विचार करने के लिए दिल्ली में प्रधानमंत्री मोरारजी भाई द्वारा आयोजित मुख्यमंत्री सम्मेलन इस निर्णय के साथ संपन्न हुआ कि जमाखोरों एवं मुनाफाखोरों के विरुद्ध राज्य सरकारें वर्तमान कानूनों से ही कठोर कदम उठाए। जमाखोरों एवं मुनाफाखोरों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने की अपील स्वयं प्रधानमंत्री ने की है और यह भी स्पष्ट कहा है कि यह कार्यवाही इतनी कड़ी हो कि व्यापारी फिर मुनाफाखोरी या जमाखोरी करने की हिम्मत न कर सके। साथ ही महंगाई की मूलभूत समस्या की ओर भी प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्रियों का ध्यान आकर्षित किया है और उन्होंने इस बात पर विशेष बल दिया है कि जनोपयोगी चीजों के उत्पादन को तेजी से बढ़ाया जाए। पैरा। इसी सम्मेलन में नागरिक आपूर्ति मंत्री श्री मोहन धारिया ने कहा है कि नवीन सार्वजनिक प्रणाली का प्रारूप शीघ्र ही राज्य सरकारों को भेजा जाएगा। इसी सम्मेलन में देश की आंतरिक व्यवस्था पर भी चर्चा हुई। इस संबंध में केंद्रीय गृह मंत्री श्री चरण सिंह ने यह बात विशेष रूप से कही है कि विगत महीनों में हरिजनों पर अत्याचार की घटनाओं में वृद्धि नहीं हुई है। दूसरी बात प्रधानमंत्री ने महत्वपूर्ण रूप से बताई कि राज्यों के अधिकारों को केंद्रीय सरकार किसी प्रकार कम नहीं करना चाहती। उनका कहना था कि जिस प्रकार दृढ़ केंद्र की जरूरत है उसी प्रकार राज्यों में सरकारों का स्थायित्व आवश्यक है। पैरा। प्रधानमंत्री ने विशेष रूप से उन राज्यों को आश्वस्त करने के लिए ही यह बात कही है जहां गैर जनता सरकारें हैं। पैरा। इस सम्मेलन में मीसा कानून को फिर प्रभावी बनाने से इनकार कर दिया गया क्योंकि गत 19 महीनों के आपातकाल में यह कानून बुरी तरह बदनाम हो चुका है। जनता पार्टी के वायदे के अनुसार एक नागरिक अधिकार आयोग भी गठित करने का प्रस्ताव इस सम्मेलन में केंद्र की तरफ से आया है। यह आयोग स्वागत योग्य है क्योंकि अभी भी हमारी सामाजिक व्यवस्था में वर्ग एवं वर्ग भेद मौजूद है और वह देश की प्रगति में बाधक है। उसी के कारण हरिजनों पर अत्याचार, आदिवासियों से जमीन की छीन झपट,
आदि घटनाएं होती रहती है। इस आयोग से अस्पृश्यता विरोधी ऐसे उपाय अवश्य प्राप्त हो सकेंगे जिनके द्वारा देश व समाज का कलंक मिट सकेगा। आपूर्ति मंत्री भी मोहन धारिया की वितरण प्रणाली की भी जनता को उत्सुकता से प्रतीक्षा रहेगी, क्योंकि अभी तक जो भी सार्वजनिक वितरण प्रणाली शुरू की है यह स्थिति के अनुकूल या पर्याप्त सिद्ध नहीं हो सकी है। अब हम इसी डिक्टेशन को 100 शब्द प्रति मिनट की गति से दोहराएंगे। 1, 2, 3 स्टार्ट। अभी कुछ दिन पूर्व महंगाई तथा अन्य समस्याओं पर विचार करने के लिए दिल्ली में प्रधानमंत्री मोरारजी भाई द्वारा आयोजित मुख्यमंत्री सम्मेलन इस निर्णय के साथ संपन्न हुआ कि जमाखोरों एवं मुनाफाखोरों के विरुद्ध राज्य सरकारें वर्तमान कानूनों से ही कठोर कदम उठाए। जमाखोरों एवं मुनाफाखोरों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने की अपील स्वयं प्रधानमंत्री ने ही की है और यह भी स्पष्ट कहा है कि यह कार्यवाही इतनी कड़ी हो कि व्यापारी फिर मुनाफाखोरी या जमाखोरी करने की हिम्मत न कर सके। इसके साथ ही महंगाई की मूलभूत समस्या की ओर भी प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्रियों का ध्यान आकर्षित किया है और उन्होंने इस बात पर विशेष बल दिया है कि जन उपयोगी चीज़ों के उत्पादन को तेजी से बढ़ाया जाए। पैरा इसी सम्मेलन में नागरिक आपूर्ति मंत्री श्री मोहन धारिया ने कहा है कि नवीन सार्वजनिक प्रणाली का प्रारूप शीघ्र ही राज्य सरकारों को भेजा जाएगा। इस सम्मेलन में देश की आंतरिक व्यवस्था पर भी चर्चा हुई। इस संबंध में केंद्रीय गृह मंत्री श्री चरण सिंह ने यह बात विशेष रूप से कही है कि विगत महीनों में हरिजनों पर अत्याचार की घटनाओं में वृद्धि नहीं हुई है। दूसरी बात प्रधानमंत्री ने महत्वपूर्ण रूप से बताई कि राज्यों के अधिकारों को केंद्रीय सरकार किसी प्रकार कम नहीं करना चाहती। उनका कहना था कि जिस प्रकार दृढ़ केंद्र की जरूरत है उसी प्रकार राज्यों में सरकारों का स्थायित्व आवश्यक है। पैरा प्रधानमंत्री ने विशेष रूप से उन राज्यों को आश्वस्त करने के लिए ही यह बात कही है जहां गैर जनता सरकारें हैं। इस सम्मेलन में मीसा कानून को फिर प्रभावी बनाने से इनकार कर दिया गया, क्योंकि गत 19 महीनों के आपातकाल में यह कानून बुरी तरह बदनाम हो चुका है। जनता पार्टी के वायदे के अनुसार एक नागरिक अधिकार आयोग भी गठित करने का प्रस्ताव इस सम्मेलन में केंद्र की तरफ से आया है। यह आयोग स्वागत योग्य है, क्योंकि अभी भी हमारी सामाजिक व्यवस्था में वर्ग एवं वर्ग भेद मौजूद है और वह देश की प्रगति में बाधक है। उसी के कारण हरिजनों पर अत्याचार, आदिवासियों से जमीन की छीन झपट आदि घटनाएं होती रहती है। इस आयोग से अस्पृश्यता विरोधी ऐसे उपाय अवश्य प्राप्त हो सकेंगे जिनके द्वारा देश व समाज का
कलंक मिट सकेगा। आपूर्ति मंत्री श्री मोहन धारिया की वितरण प्रणाली की भी जनता को उत्सुकता से प्रतीक्षा रहेगी, क्योंकि अभी तक जो भी सार्वजनिक वितरण प्रणाली शुरू की है यह स्थिति के अनुकूल या पर्याप्त सिद्ध नहीं हो सकी है। पैरा मुख्यमंत्री सम्मेलन में एक महत्वपूर्ण बात आर्थिक अनुशासन की भी आई। जब देश में ऐसी स्थिति हो कि आधे राज्यों में एक दल की सरकार हो और आधे राज्य में दूसरे दलों की, तो वहाँ आर्थिक अनुशासन और भी जरूरी हो जाता है। विकासशील व्यवस्था में पैसे घाटे के बजट से बचा नहीं जा सकता, लेकिन घाटे की व्यवस्था एक सीमा तक ही होनी चाहिए। यदि राज्य सरकार अपने बजट को राजनीति से प्रेरित कर भारी घाटे वाले बनाती है तो हमारी अर्थव्यवस्था ही असफल हो जाएगी। अतएव आर्थिक अनुशासन जरूरी है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो इसे लाइक करिए, चैनल पे नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।